আরে এদিকে এদিকে ঝগড়া লাগছে, এখন তো আমি কামে যাবো, ঝগড়াটা দেখুন কেমনে। আরে পরে কামে যাবো, দূর আগে ঝগড়া দিক খালি। आ गए मेरी मौत का तमाशा देखने। अब मुझे लटका देंगे, जुबान ऐसी बाहर आएगी, आंखें बाहर आएगी। थोड़ी देर लटकता रहूंगा, फिर ये मेरा भाई मुझे नीचे उतार देगा, फिर आप चर्चा करते घर चले जाओगे, खाना खाओगे, सो जाओगे। तुम्हारी ये नामर्दानगी, बुज़दिली एक दिन इस देश की मौत का तमाशा इसी खामोशी से देखेगी।